अच्छा अच्छा, आराम है, खांसी में आराम हैगा और पेट में भी आराम है बिटिया। पेट में आराम थोड़ा सा हैगा, दुखता है अभी। खांसी कितने साल से चल रही थी? खांसी 3 साल से चल रही थी। और जोर से एक बार जयकारा लगा बोल सिद्ध महाराज की। कहाँ रहते हो? गुना रहते हैं। गुना। तो हे सिद्ध महाराज जय हमारे साथ बोलो, की जय। हमारे साथ बोलो बहन। हे सिद्ध महाराज सिद्ध महाराज हमारी खांसी हमारी खांसी 3 साल से 3 साल से सही नहीं हो रही थी। नहीं हो रही थी। कितने जगह इलाज करवा लो तो? 3 साल करवाया गुरु। 3 साल से इलाज चल ही रहा हो तो कितने डॉक्टरों के न करवा लो? 10-15 हजार रुपये दे देगा, 20-25 हजार। तो अब एक काम कर ली, 100 रुपया का तो बचवा दी, 25,000 रुपये दे रहे थे। बचवा जाएंगे गुरु जी। और भंडारे में सही हो। क्या दिक्कत होती है? कल नाम कर लो, कोई दिक्कत नहीं। कहाँ ग्वालियर से आई हो? अहमदाबाद, गुजरात अहमदाबाद। कल की डली हो? अब बेटी हाँ, क्या अर्जी है? अंदर बोलता है मेरे को भरता है, उसके हाथ है ना ऐसे ऐसे होते ही रहते हैं। और बस यही है। और एक लड़की है ना, वो भी बहुत परेशान करती है। देखो आपने हमें बताई थी ओम सिद्ध बाबा नाम घर में ऊपरी प्रभाव के कारण करवाया गया, इसके कारण से 2 साल से अधिक परेशान हो रहे हो। बिटिया की बालक का सही आज से लाभ मिलना चालू हो गया। उल्लंघन नहीं करते, हमने बर्तन की शक्ति ली है तो मर्यादा उल्लंघन के लिए नहीं कर रही, इसलिए हम माइक में नहीं बोलते। कर रही है निकलेगा पूंता। हल्का सा लग रहा है एकदम। अब कोई दिक्कत तो नहीं है? नहीं। 5 साल से परेशान थे, अब कोई कभी जीवन में दिक्कत नहीं आई। तो मैं ऐसे बैठ जाऊँ, तुम्हारा पर्चा हम बाहर में रह बैठ जाओ। सिद्ध बाबा की जय, सिद्ध बाबा की जय, सिद्ध बाबा की जय, सिद्ध बाबा की जय। बैठो, तुम दूर हटो, दूर हटो, बैठ के देख बहन मेरी, बैठो, खड़ी हो अपने आप। हाँ ठीक है, कोई पकड़ के इसको परखम्मा नहीं दिलाएगा है? परेशानी आ गई थी तो जय सिद्ध बाबा की जय, सिद्ध बाबा की जय, सिद्ध बाबा की जय, सिद्ध बाबा की जय। खुद की शादी की, लेकिन तू लव मैरिज करना चाह रहा हो, बात करता है अभी तो न और ना हो तो गुरुजी नहीं, और मर्जी से हो जाए तो गुरुजी। सिद्ध बाबा की जय। राम जय पट्टी ढालो, पर्चा करे इसके राम। बैठ जा, बैठ जा। सरकार की जय, बालाई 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 सरकार की जय। के शादी में गए थे हम, जैन भवन शादी में गए थे, तो उससे इसको ऊपरी चक्कर हो गया कुछ।
हिंदी पढ़ लेगा। आज से ठीक हो जाएगी, जमीन का प्रभावी कार्य शिफ्ट होना है और ये शादी से नहीं हुआ, 8 दिन पहले से चल रहे थे कार्य। राम कैसी हो बात ना तो भैया? नहीं हूँ ठीक, मेरे से भारी भारी हो रहा है और छाती पे वजन लगता है। आज से लाल मिला खून का ठीक हो जाएगा। चलो चलो नाक बनी के लिए लगा। राम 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 सुदर्शना सुदर्शना राम सुदर्शना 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 राम सुदर्शना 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 राम सुदर्शना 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 राम सुदर्शना सुदर्शना राम। और शक्ति आज और माला राम और माला सिद्ध महाराज जी चला दबाओ। महाराज की जय की जय की जय की जय की जय। क्या दिक्कत होती है? महाराज जी मेरी लड़की जेल में है। हमने देखो नहीं है पर्चा भी है, अपने महाराज से बात कर रहे थे बना रहा। और शुक्ल बाबा ने घर की अर्जी है, पति की अर्जी हो, बिटिया की अर्जी होगी और राजीनामा ने 2 बार अर्जी लगा ली, लाभ नहीं मिला है, पूर्णता लाभ पति नहीं है, आपने चेंज कर दो। कौन सी जेल में अभी? रहेंगे दामाद भी हैंगे, वे 5 ही जने थे, सास ससुर ससुर और सास। क्या किया था? 2 साल हो गई, 2-2.5 साल है। देरानी ने आग लगाई है, देरानी ने आग लगा को पूरे घर भर लिखा रहा था। हो जाएगा।